देखिए, मैंने 2 पॉलिश फूल का कटिंग लगाया था हफ्ता भर पहले। पूरा यार टाइट करके लगाया था। तो इसमें कैसा पत्ता निकल रहा है, डाली निकल रहा है, देखिए। ये देखिए कितना बढ़िया से ग्रोथ हो रहा है। तो इसे मैं अभी नहीं निकालूंगा, इसको मैं ऐसे ही रखूंगा और 1 हफ्ता उसके बाद देखते हैं, क्योंकि इसका अभी भी जड़ नहीं निकला। एकदम कंफर्म इसका जड़ अभी तक नहीं निकला।